हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से कमल एकेडमी कोच में। आइए आज फिर से कुछ नया सीखते हैं। हेलो किड्स, आज मैं आपको पढ़ाऊँगी साउंड ऑफ वोवेल। साउंड ऑफ वोवेल क्या है? जो हमारे A to Z होते हैं उसमें 26 लेटर होते हैं। कितने लेटर होते हैं? A से Z तक जो हम लिखते हैं वो लेटर होते हैं 26। इनको हम काउंट करके देखेंगे एक बार। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 21 22 23 24 25 26। इसमें से 5 लेटर हमारे होते हैं वोवेल। कौन कौन से लेटर होते हैं? ए, पहला हमारा वोवेल है ए, सेकंड ई, थर्ड आई, एंड 4 ओ, एंड लास्ट यू। कौन कौन से वोवेल होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। रिपीट अगेन, ए, ई, आई, ओ, यू। ये क्या होते हैं हमारे वोवेल? ए, ई, आई, ओ, यू। ए का साउंड होता है ए, जो हमने पहले फोनिक साउंड में पढ़ा था। ए का साउंड क्या होता है? ए। जब हम लिखेंगे सी ए टी, CAT, कैट। अब देखिए इसमें ए, जब हम ए का वोवेल कर रहे हैं तो इसमें ए का होना ज़रूरी है। ये हमारे 3 लेटर वर्ड भी हैं। पहले हमने 2 लेटर वर्ड पढ़े थे, लेकिन अभी हमारे 3 लेटर वर्ड भी आ रहे हैं इसमें। तो जब हम इसको पढ़ते हैं CA, कै, टी, CAT, कैट। सी के साथ जब हमारा वोवेल मिला ए तो इसका साउंड क्या बना? कै। ऐसे ही जब बी के साथ ए हमारा वोवेल मिला तो इसका साउंड क्या बना? बै। BAT, बैट। इसको हम कैसे पढ़ेंगे? BA, बै। और पूरा पढ़ेंगे इसको BAT, बैट। CAT, कैट, BAT, बैट, SAT, सैट। CAT, कैट, BAT, बैट, SAT, सैट। इन तीनों लेटरों की आप अपनी इंग्लिश नोटबुक में राइटिंग करेंगे और ये जो वोवेल्स नेम हैं A, E, I, O, U, ये आपको लर्न होने चाहिए कि हमारे वोवेल्स कौन कौन से होते हैं। आज हमने सीखा है ए के वोवेल्स। ओके किड्स।